Pani Puri, -7, Papdi Chaat, -6, Pav Bhaji, -6, Tikki Chaat, -5, Soya Cutlet, 10, Paneer Tikka, 9, Samosa, -5, Belpuri, -8, Steamed Wheat Momo, -10, Vada Pav. -4। अगर आप भी मेरा वेट लॉस प्रोग्राम ज्वाइन करना चाहते हैं, आपको डाइट के थ्रू बहुत अच्छा वेट लॉस करना है, तो आप मुझे कमेंट कर दीजिए डाइट या फिर मुझे डीएम कर दीजिए डाइट।